अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं आप लोगों के लिए खांसी का एक बेहतरीन और मुजर्रब नुस्खा लेके हाजिर हुआ हूँ। बनाएं और इससे फायदा उठाएं। सर्दियों में भी और गर्मियों में भी यकसा मुफीद है। बच्चे, जवान और बूढ़े सभी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोगों ने मगल लेनी है, जिसको फिलफिल दराज भी कहते हैं। 10 ग्राम लेनी है। इसका बारीक सफूफ बना लेना है और उसके बाद 50 ग्राम शहद में इसको मिक्स कर लेना है। और ये छोटे बच्चों के लिए चने बराबर, और बड़े बच्चे या जवान जो हैं या बूढ़े जो हैं वो आधा चाय का चम्मच तक इस्तेमाल कर सकते हैं। नीम गर्म पानी के साथ इसको इस्तेमाल करें और फायदा उठाएं और खांसी से छुटकारा हासिल करें।